अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे मज़ेदार से चीज़ बॉल्स जो बहुत ही मज़े के बनते हैं। ये प्याज और हरी मिर्चें इसको हमने क्रश कर लेना है। चिकन और आलू इसको हमने इस तरह बॉईल कर लेना है। नमक थोड़ी सी लाल मिर्ची डाल के इसको हमने बॉईल कर लेना है। ये चीज़ लिया हमने, ये प्याज और मिर्चों को हमने क्रश करके इसका पानी निकाल देना। इस तरह कपड़े के अंदर डाल के इसको अच्छे से इस तरह से इसका पानी निचोड़ देना, हमने निकाल देना बाहर। चिकन और आलू को हमने क्रश कर लेना है। जब ये अच्छे से हो जाए, जो इस तरह से हमने कर लेना है इसको। अब हमने इसके अंदर हरा धनिया और हरी बुकें डाल देनी है। साथ ही हमने प्याज डाल देना है। प्याज से पानी हमने अच्छे से निकाल दिया। अब चिली सॉस हमने डाल देनी है। 2 से 3 चम्मच हमने वो डाल देने। चिली सॉस डाल देंगे, सोया सॉस डाल देंगे और सिरका डाल देंगे और इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। अब हमने इसके बॉल्स बना लेनी है। इस तरह से हमने करके इसको चीज़ का एक पीस लेके हमने इसको इस तरह सेंटर में रख के इसको गोल गोल इस तरह हमने बना लेनी है बॉल्स की शक्ल में। अंडे को हमने फेंट लिया अच्छे से, इसके अंदर डिप करके अब ब्रेड क्रम्स जो हमने लिए हैं वो इसके अंदर इस तरह से हमने इसका कोट कर देना। अब फ्राई होने के लिए हमने डाल दिए। दोबारा से इसी तरह हमने अंडे के अंदर पहले डिप करना, फिर हमने ब्रेड ग्राम्स लगाने और इसको फ्राई कर लेना है हमने। ये बहुत ही मज़े की हमारी ना चीज़ बॉल्स बन के तैयार हो जाती हैं। ये अच्छे से फ्राई हो गई। ये मैं कटिंग करके दिखा रही हूँ आपको। ये माशाल्लाह मज़े की बनी है। बनाइएगा और बताइए कैसी बनी है। दुआ में याद रखिएगा। शुक्रिया।